ये देखो पहले डालते हैं जीरा। कैसे कर रही है? पत्ती में साले मुझे भूख देती। आय हाय, अरे क्या हुआ, क्यों भाग गया यार? मुझे नहीं सीखना खाना बनाना। वो साली मेरा मुंह भूख देती है, बता। मेरे मुंह पे कुछ तेल आ गया। अब क्या हुआ, क्यों भाग गया है? मैं तुम्हें वहाँ फूकने के लिए ले गई थी, अब सीखने की बारी आई तो यहाँ बढ़िया है माँ की गोद में। तो तू मुझे सिखाने के लिए लेगी या मेरा मुंह भूख रही वहाँ? अरे जा तू ही बना ले। चलो सिखाऊंगी मैं मुझे तुम्हें। नहीं सीखना। जल्दी चलो, मेरा तेल अरे फूक रहा। रहन दे, जब ना सीख रहा तो चलो। अरे रुखसाना, कैसे खींचतानी सी हो रही है?